हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। आज हम अपनी न्यू कार लेने जा रहे हैं। हम बहुत दिन से सोच रहे थे कार के लिए और आज हमें टाइम मिला है। हम अपनी कार लेने के लिए सुबह 11 बजे निकल गए थे। हम 11 बजे निकले थे और उसके बाद हम कंपनी में पहुंचे, अपनी कार डिसाइड की और हमने पेपर वर्क करवाया बहुत सारा और वेट किया। उसके बाद हमें शाम के 6 बजे हमारी कार मिली। और हमने फ़ोटो क्लिक करवाई और उसके बाद हम अपने घर चले गए। हमारे घर गए और उसके अच्छी मुहूर्त देख के हम अपनी कार की पूजा करवाई। हमारी कार का नाम i20 है।